Good afternoon, class. How are you all? I hope you all are fine. Okay, so let's start. Take out your EVS textbook. Today we will read chapter. Okay? Today we will read chapter 6, safety rules. Today we will read chapter number 6, safety rules. So open the page number 34. Open the page number 34. Take out fast and open the page number 34. Chapter number 6, safety rules. Now, look here. Learn this poem. पहले हम क्या करते हैं? Poem पढ़ते हैं. Red light, what do you say? Red light, what do you say? I say stop and right away. I say stop and right away. Yellow light, I'm reading this poem, okay? I'm reading this poem. Yellow light, what do you mean? I mean, wait until the light turns green. Yellow light, what do you mean? I mean, wait until the light turns green. Green light, what do you say? Green light, what do you say? I say go, but look both ways. I say go, but look both ways. क्या होता है? Red light क्या indicate करता है? Stop means आपको रुकना है. जब signal में red light होता है, तब आपको क्या करना है? रुकना है. Then yellow light क्या होता है? येलो लाइट को बोलता है वेट. कब जब तक रुकना है आपको तब तक ही ग्रीन लाइट नहीं हो जाता है. येलो लाइट आता है जब हमको क्या करना है? वेट करना है, रुकना है. देन ग्रीन लाइट बोलता है गो. जब ग्रीन लाइट होता है तब हमको जाना है, और जाना है लेकिन दोनों साइड देखना भी होता है. तो ये हमारी पोयम है. Now we should follow some safety rules to avoid accidents. हमको कुछ rules follow करने होते हैं जब हम road पे चलते हैं. तो हमको कुछ rules follow करने होते हैं. क्या? किस चीज के लिए? ताकि accident ना हो. हमें rules follow करने होते हैं ताकि accidents ना हो. So read with me chapter. Footpath.
a cube at the bus stop. Then look here, cross the road at the zebra crossing. Cross the road at the zebra crossing. First one is always walk on the footpath, stand in a queue at the bus stop, cross the road at the zebra crossing. First is always walk on the footpath. Read with me. Always walk on the footpath. कहाँ चलना चाहिए हमें हमेशा? Footpath पे चलना चाहिए. कहाँ चलना चाहिए? हमेशा हमें footpath पे चलना चाहिए या road पे चलना चाहिए बीच में? नहीं, अगर बीच में road पे चलेंगे तो क्या होगा? Accident होने के chances होते हैं. इसलिए हमको road पर नहीं चलना है. Always walk on the फुटपाथ. कहाँ चलना है? फुटपाथ मतलब जो रोड के साइड वाला जो एरिया होता है वो, उसको बोलते हैं फुटपाथ. ऑलवेज वॉक ऑन द फुटपाथ. फुटपाथ पे चलना चाहिए. स्टैंड इन अ क्यू एट द बस स्टॉप. स्टैंड इन अ क्यू एट द बस स्टॉप. स्टैंड in a queue at the bus stop. कहाँ खड़े, कैसे खड़े रहना चाहिए बस स्टॉप पे? queue में. queue is line. line में खड़े होना चाहिए. देखो आपकी बुक में पिक्चर्स में दिया है, सारे लोग कैसे खड़े हुए हैं? लाइन में खड़े हुए. अगर हम एक साथ भीड़ लगाएंगे तो क्या होगा? धक्का मुक्की होगी और गिरने के चांस होते हैं. तो इसलिए आपको कैसे खड़े होना है? क्यू में. स्टैंड इन अ क्यू एट द बस स्टॉप. बस स्टॉप पे कैसे खड़े होना है? लाइन में खड़े होना है. स्टैंड इन अ क्यू एट द बस स्टॉप. बस स्टॉप पे लाइन में खड़े होना है. देन क्रॉस द रोड. यहाँ देखो, क्रॉस द रोड एट द जेब्रा क्रॉसिंग. कैसे रोड क्रॉस करना है? जेब्रा क्रॉसिंग से. दे क्रॉस द रोड. Look here, cross the road at the zebra crossing. Cross the road at the zebra crossing. Zebra crossing से road को cross करना है. Next, neighbor play on the road. Neighbor play on the road. Neighbor play on the road. Do not travel. Do not travel. On the footboard. Do not get in or gate of a moving bus.
in or get off a moving bus. Do not travel on the footboard. Look here. Never play on the road. Look here in this picture. Never play on the road. हमें रोड पर नहीं खेलना है. Never play on the road. रोड पे खेलना चाहिए क्या? नहीं खेलना चाहिए. इसलिए हमको रोड पे नहीं खेलना है. Then next, do not travel on the footboard. Do not travel on the footboard. Footboard पे travel नहीं करना है. Do not travel on the footboard. Next, do not get in or get off a moving bus. Do not get in or get off a moving bus. मतलब जब बस मूव कर रही होती है या चल रही होती है तब हमको ना बस में चढ़ना है ना बस से उतरना है. जब बस चलती रहती है तब हमको मूव नहीं करना है. Do not get in or get off a moving bus. चलती हुई बस से हमें चलना मतलब उतरना भी नहीं चाहिए और चढ़ना भी नहीं चाहिए. सेफ्टी एट होम. तो ये क्या चीज है? सेफ्टी एट रोड. रोड पे हमको ये सारी चीजें ध्यान रखना चाहिए. जब हम रोड पर चल रहे होते हैं तो हमको इतनी सारी चीजें ध्यान रखना होता है. ऑलवेज वॉक ऑन द फुटपाथ, स्टैंड इन अ क्यू एट द बस स्टॉप, क्रॉस द रोड एट द ज़ेब्रा क्रॉसिंग. नेवर प्ले ऑन द रोड. रोड पे नहीं खेलना चाहिए. डू नॉट ट्रेवल ऑन द फुटबोर्ड एंड डू नॉट गेट इन और गेट ऑफ अ मूविंग बस. ये सारे क्या है? सेफ्टी ऑन द रोड. नाउ सेफ्टी एट होम. हमें घर पे क्या क्या सेफ्टी रखना चाहिए? हमको घर के जो स्विच बोर्ड होते हैं
इसके साथ भी छेड़खानी नहीं करना चाहिए। जो जब हम हैंड वॉश करके आए हुए होते हैं, गीले हाथ होते हैं, तब उनको स्विच बोर्ड को टच नहीं करना है, ना जो और जो प्लग्स होते हैं उसमें भी हमको हाथ नहीं लगाना चाहिए। जब हमको ज़रूरत होती है तभी हमको स्विच को ऑन ऑफ करना है। ऐसे हमको स्विचेस के साथ और प्लग्स के साथ खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि क्या होता है जब हम गीले हाथ लगाते हैं तो क्या होता है, करंट लगने का डर होता है, हमको करंट लग सकता है। अगर हम गीले हाथ लगाएंगे स्विचेस को और प्लग्स को तो क्या होगा, करंट लगेगा, है ना। तो इसलिए हमको स्विचेस के साथ भी नहीं खेलना है। डोंट प्ले विथ स्विचेस एंड प्लग्स, हमको स्विच और प्लग्स के साथ भी नहीं खेलना चाहिए। देन डू नॉट प्ले विथ फायर, डू नॉट प्ले विथ फायर, आग के साथ खेलना चाहिए क्या, नहीं, हमको आग के साथ भी खेलना नहीं चाहिए। मैच बॉक्स होता है, लाइटर होता है, इसके साथ हमको खेलना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आग लग सकती है ना। आग लगेगी तो क्या होगा, नुकसान हो सकता है, हम जल सकते हैं, हम जल जाएंगे फिर हमको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, है ना। तो इसलिए हमको डू नॉट मतलब फायर के साथ खेलना नहीं चाहिए। डू नॉट प्ले विथ फायर, आग के साथ भी हमको नहीं खेलना चाहिए, आग लग जाएगी तो हम जल जाएंगे, है ना। इसलिए हमको फायर के साथ भी नहीं खेलना चाहिए। नेक्स्ट, डू नॉट टच मिक्सर्स पैंस एंड ओवंस। नेक्स्ट, डू नॉट टच डॉक्टर के मेडिसिन यूज़ नहीं करना चाहिए।
डू नॉट टेक एनी मेडिसिन ऑन योर ऑन. हमको खुद से मेडिसिन नहीं लेना चाहिए. जो डॉक्टर ने बोला है कि ये मेडिसिन आपको इस चीज के लिए लेना है, जिस टाइम पे लेना है तभी आपको वो मेडिसिन यूज करना है, और एक्सपायरी ये चीजें भी देखना है कि वो एक्सपायर्ड है या नहीं. तो एक्सपायरी मेडिसिन नहीं लेना है, इससे क्या होगा कि हम और बीमार हो जाएंगे. इसलिए हमें ये सारी चीज़ों का भी ध्यान रखना है. डू नॉट टेक मेडिसिन और योर ऑन, खुद से आपको मेडिसिन नहीं लेना है. डू नॉट फ्लाई काइट्स एट द रूफ. डू नॉट फ्लाई काइट्स एट द रूफ. डू नॉट फ्लाई काइट्स एट द रूफ. जब छत पे हम काइट फ्लाई करने जाते हैं तो वो आसपास देखना है कि अगर बाउंड्री लगी हुई होती है तभी हमको वहाँ खड़े रहना चाहिए, नहीं तो नहीं काइट फ्लाई नहीं करना चाहिए. क्योंकि क्या होता है, गिरने का डर होता है. हम काइट फ्लाई करने में लगे होते हैं और नीचे नहीं देख पाते तो क्या होगा, फिर गिर सकते हैं हम. इसलिए हमको क्या करना है, डू नॉट फ्लाई काइट्स एट द रूफ. रूफ में काइट फ्लाई नहीं करना चाहिए. डू नॉट फ्लाई काइट्स एट द रूफ. काइट फ्लाई नहीं करना चाहिए. खुली हुई छत पे हमको जाना नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम हमारा ध्यान खेलने पे होता है तो हमको गिरने का डर होता है. हम तो खेलने पे लगे होते हैं और फिर क्या होता है, गिर जाएंगे तो फिर लग सकती है हमको. इसलिए इन सारी चीज़ों का हमको ध्यान रखना चाहिए. नाउ सेफ्टी एट स्कूल. नॉट जम्प ऑन द डेस्क और चेयर. हमको जम्प नहीं करना है. डेस्क टेबल कुर्सी के ऊपर हमको जम्प करना चाहिए क्या, नहीं करना है. स्कूल जब जाते हैं तब कुछ बच्चे क्या करते हैं, टेबल कुर्सी के ऊपर जम्प करते हैं, क्लास में रनिंग करते हैं, तो ये सब चीज़ें करना चाहिए क्या, नहीं करना चाहिए. इससे क्या होगा, गिर जाएंगी, लग जाएगी, सिर में चोट आ सकती है, हाथ पैर में आपको लग सकती है. इसलिए हमको जंप नहीं करना है टेबल और चेयर के ऊपर, जंप नहीं करना चाहिए. डू नॉट थ्रो एनीथिंग ऑन अदर्स. कुछ बच्चे क्या करते हैं स्कूल में, एक दूसरे के ऊपर कुछ चीजें फेंकते हैं तो क्या होता है, लग सकती है आपके फ्रेंड्स को, लग जाएगी, फिर उनको चोट आ सकती है. फिर क्या होता है, टीचर्स आपको डांटती है, उनके पेरेंट्स आते हैं, फिर आपको आपके पेरेंट्स भी डांटते हैं, टीचर भी डांटती है. इसलिए हमको ऐसा नहीं करना है. हमको किसी के ऊपर कुछ भी चीज नहीं फेंकना चाहिए. डू नॉट थ्रो एनीथिंग ऑन अदर्स. डू नॉट थ्रो एनीथिंग ऑन अदर्स. हमको किसी हमारे फ्रेंड्स के ऊपर या फिर किसी के भी ऊपर कुछ भी फेंकना
नहीं चाहिए क्योंकि उसको चोट लग सकती है। अगर हमने किसी को कुछ फेंका किसी के ऊपर तो क्या होगा, उसको चोट लगेगी, फिर क्या होगा, टीचर आपको डांटेगी, पेरेंट्स भी डांटेंगे, इसलिए हमको ऐसा नहीं करना है। डू नॉट थ्रो एनीथिंग ऑन अदर्स। नाउ डू नॉट टेक एनीथिंग फ्रॉम अ स्ट्रेंजर। डू नॉट टेक एनीथिंग फ्रॉम अ स्ट्रेंजर। हमको जिनको हम नहीं जानते हैं, जो अजनबी लोग होते हैं, जिनको हम नहीं जानते कि आप कौन हो, तो उनको अगर हम कुछ चीज़ देते हैं कि चलो हम आपको चॉकलेट देते हैं या पैसे देते हैं, आपको आपकी मम्मी के पास ले जाते हैं, तो हमको उनकी बात नहीं सुनना चाहिए क्योंकि हम उनको नहीं जानते हैं, इसलिए हमको उनकी बात नहीं सुनना चाहिए। और वो अगर कुछ देते हैं तो हमको नहीं लेना चाहिए, अननोन पर्सन से हमको कुछ नहीं लेना चाहिए और ना ही उनकी बात सुनना चाहिए। वो भले ही आपको बोलते हैं कि हम आपको मम्मी के पास ले जा रहे हैं या पापा के पास ले जा रहे हैं, तो हमको ये उनकी बात नहीं सुनना है क्योंकि वो हमारे साथ कुछ भी कर सकते हैं, किडनैप करके ले जा सकते हैं वो आपको, इसलिए आपको उनकी बात नहीं सुनना चाहिए। स्ट्रेंजर्स की बात आपको नहीं सुनना चाहिए क्योंकि वो लोग अननोन पर्सन होते हैं और उनको उनकी बात ना सुनना चाहिए और ना ही वो कुछ दे रहे होते हैं तो हमको ना कुछ लेना होता है उनसे। वो अगर हमको बोलते हैं कि हम आपको चॉकलेट देते हैं या आपको आइसक्रीम खिलाने ले जाएंगे, कुछ भी बोल रहे होते हैं, हमको उनकी बात नहीं सुनना होता क्योंकि हमको नहीं जानते हैं, तो इसलिए हमको उनकी बात भी नहीं सुनना चाहिए। ठीक है, तो टुडे वी हैव डन पेज नंबर 34 एंड 35। नाउ टुमारो वी विल बी चैप्टर नंबर सॉरी पेज नंबर 36 फर्स्ट से। ओके, in next class we will read chapter number 36, so bye bye children, take care.